दुनिया के सबसे ताकतवर माइनिंग ट्रक्स हाईवे पर खुद क्यों नहीं चलते? क्या ये डरते हैं? नहीं, असली वजह आपका अंतिम संस्कार है। देखिए, हमारी सड़कें सिर्फ 20 टन सह सकती हैं, पर ये दानव खाली होने पर भी 200 टन के होते हैं। अगर ये सड़क पर उतरे तो डामर को तो उखाड़ेंगे ही, साथ ही नीचे की गैस और सीवर लाइनें चकनाचूर कर देंगे, यानी पूरा शहर खतरे में। ऊपर से इसका ड्राइवर बैठता है 2 मंजिल ऊपर, वहां से नीचे चलती आपकी कार उसे चींटी बराबर भी नहीं दिखती। मतलब बिना पता चले सीधा मोक्ष की प्राप्ति। इसीलिए इन्हें 100 टायरों वाले ट्रेलर पर लादा जाता है, ताकि सड़क बची रहे और आप भी।